साफ सफाई का पूरा ध्यान रखें। जी हाँ, सबसे पहला और सबसे जरूरी टिप है साफ सफाई। सर्दी जुकाम के वायरस बहुत आसानी से फैलते हैं। जब कोई छींकता है या खांसता है तो उसके ड्रॉपलेट्स कई घंटों तक सतह पर रहते हैं। अगर आप किसी ऐसी जगह को छूते हैं और फिर अपने चेहरे, नाक या मुंह को छूते हैं तो आप संक्रमित हो सकते हैं। इसलिए दिन में कई बार अपने हाथों को साबुन और पानी से अच्छी तरह धोएं। जब बाहर हों तो हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और सबसे जरूरी बात, अपने चेहरे और नाक को बार बार छूने से बचें।